నేను ఆర్ఆర్పి రాస్తారా ఆర్ఆర్పి రాసి క్యాష్ పైన హెల్మెట్స్ तो गाइस अपना जीटी के लिए साइलेंसर एग्जॉस्ट ले चुके हैं और 20,000 पड़ा है और वाईजैग से लिया हूँ। ये है मोटो कस्टम से लिया हूँ। मोटो कस्टम को ले ली देखिए लगेला पर केमती रहेगा। तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ अजय और आज मैं लेके आ चुका हूँ रेड रोस्टर मेरे जीटी के लिए एग्जॉस्ट और इसका क्या परफॉर्मेंस रहता है, क्या नॉइज़ क्या आवाज़ रहता है आप लोगों को दिखाऊंगा। आप लोग बने रहिए आखिरी तक। तो ये रहा रेड रोस्टर परफॉर्मेंस, रेड रोस्टर परफॉर्मेंस पावर एंड प्ले। हो এটা হচ্ছে এয়ার ফিল্টার भी दीजिए। रेड रोस्टर का मेरा जीटी में एग्जॉस्ट लगाने वाला हूँ। आप लोग देखते रहे कैसे क्या इसका परफॉर्मेंस रहता है। कल ही मैं वाईजैग से लेके आया हूँ। टूल ये बोल्ट नंबर 3 इसका सब निकल गया डेंटेना। ये रहा गाड़ी का, देखिए वन साइड भी, वो साइड भी खोलना है। सारी चीजें मेरे को साइड करना पड़ेगा। ये रहा गाड़ी का, देखिए वन साइड भी, वो साइड भी खोलना है। सारी चीजें मेरे को साइड करना पड़ेगा। ये स्क्रू से खोल जा रहा है सब। 1 2 3 1 1 3। इसका सर जो असर वगैरह था लगा हुआ देख लेना निकल बाद में मिलेगा। गाइस बहुत ही मेहनत करना पड़ रहा है, मतलब क्या ही मैं बोलूँ। जाके बस गाड़ी ऐसे लगा देते शोरूम पे या वर्कशॉप पे और भाई जल्दी दो जल्दी दो। अरे भाई बहुत मेहनत लगता है इसमें यार। तो गाड़ी में थोड़ा इधर स्पेस नहीं है, थोड़ा पीछे कर लूँगा, सामने कर लूँगा, फिर जाके लगाऊंगा। तो ये साइड भी सेम प्रोसेस है, इस साइड भी खोलना है। और मैं इसका वो चिप निकल दिया था, उसको लगाना भी है।
इसका सीपीयू में लेके गया था ट्रेनिंग करने के लिए, लेकिन वाइजैग में अवेलेबल है नहीं, फिर लेके आया हूँ। फिर कभी हैदराबाद बेंगलोर में होता है, बोलता है 3 डेज लगेगा, तो मैं किया नहीं। सो अभी पहले इसको लगा लूँगा, देन जो करना है करूँगा। खोल गया सीट, क्या क्या था उसमें मैं भूल भी गया हूँ। ये रहा वो चीज़, इसमें जैसे ही था इसको ऐसे लगा देना है, जस्ट क्या प्रेस करके लगाने वाला था। तो गाइस बहुत ही मेहनत करना पड़ रहा है, मतलब फिर साइलेंसर तो खोलने के लिए पूरा ये लग जा रहा है मेरा। तो बिना साइलेंसर का एक बार आप लोग गाइस टेस्ट विदाउट साइलेंसर नॉइज GT 650।